सोचो अगर इंजन का हर ड्रॉप फ्यूल पूरी तरह जल जाए तो बाइक का पावर भी बढ़ जाए और माइलेज भी। बजाज पल्सर ने इसी ट्रिक को अपनी DTSI टेक्नोलॉजी में यूज किया है। DTSI का मतलब है डुअल ट्विन स्पार्क इग्निशन, मतलब एक सिलेंडर में सिर्फ एक नहीं बल्कि 2 स्पार्क प्लग लगाए गए। जब दोनों स्पार्क एक साथ इग्निशन करते हैं तो फ्यूल एयर मिक्सचर और इवनली बर्न होता है। रिजल्ट ज्यादा पावर, स्मूथ राइड और फ्यूल एफिशिएंसी दोनों एक साथ। इसलिए बजाज पल्सर का इंजन यूथ के लिए परफेक्ट माना जाता है, स्पीड भी और सेविंग्स भी।